यूट्यूब साथियों, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये रेड लेडी नाम का पपीता है। इस पपीते की आप साइज़ देख सकते हो। अब ये पकेगा तो करीबन इसको 15-20 दिन चाहिए पकने में, तो इसका साइज़ और थोड़ा बढ़ जाएगा। और ये टेस्ट इतना है, मतलब मानो शक्कर है, गुड़ है एक नंबर। और ये क्या है कि इसकी देखो आप, ये ब्रांच भी देख सकते हो। इसमें क्या होता है कि जैसे एक नर 2 मादा होती है एक पेड़ में, तो इस वजह से एक तो नर है और इसमें 2 मादा है। नर अभी ख़त्म हो गया सर्दी में, लेकिन ये पपीता भी चालू है उस सीजन की। और मतलब A1 क्वालिटी है और रेड लेडी नाम करके इसका प्लांट है। धन्यवाद।